नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सूखी खांसी में इन चीजों का सेवन देता है गले को आराम। आप भी है परेशान तो लीजिए आजमा। मौसम बदलने के साथ सर्दी, जुकाम, ड्राई कॉफ और खांसी होना आम बात है, लेकिन जब खांसी सूखी हो जाती है तो गले का खांस कर बुरा हाल हो जाता है। ऐसे समझ नहीं आता है कि क्या करें। इसके लिए लोग कई तरह की दवाइयों का भी सेवन करते हैं, फिर भी कोई खास असर नहीं पड़ता है। ऐसे में आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय, घरेलू अपे बताने जा रहे हैं जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। इन्हें अपनाकर आप अपने गले की खिचखिच को दूर कर सकते हैं। खांसी वयस्कों में 8 हफ्ते तक और बच्चों में 4 हफ्तों तक रहती है। इससे ज्यादा समय तक अगर खांसी आती है तो ये किसी बड़ी बीमारी का खतरा है। सूखी खांसी में शहद बहुत लाभप्रद होता है। इसके जीवाणुरोधी गुण जलन कम करने में मदद करते हैं। 1 चम्मच शहद गर्म पानी या चाय में मिलाकर पी सकते हैं। संतरे के रस में 1 चम्मच हल्दी, काली मिर्च 1 चुटकी मिलाकर पी सकती हैं। अदरक में एंटीमाइक्रोबियल गुण मौजूद होता है, जो सूखी खांसी ठीक करने में मदद करता है। आप 1 चुटकी नमक अदरक में मिलाकर चाय और शहद के साथ पी लीजिए। घी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो गले को नर्म रखते हैं। घी में काली मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर मिलाकर खाएं तो सूखी खांसी में आराम मिलेगा। नमक पानी का गरारा भी सूखी खांसी में राहत देने वाला होता है। यह गले की इरिटेशन को कम करता है, साथ ही बैक्टीरिया से छुटकारा दिलाता है। अस्वीकरण सलाह सहित यह सामग्री केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है। यह किसी भी तरह से योग्य चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श करें। एनडीटीवी इस जानकारी के लिए जिम्मेदारी का दावा है। मेरा यह वीडियो पसंद आए तो लाइक व कमेंट जरूर कर देना और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप व फेसबुक के माध्यम से शेयर जरूर करें। मेरा यह चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।